बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, क्या हाल चाल है? अच्छा, मैंने आज इसका क्लोज़अप हेलीकॉप्टर का जो मैंने बनाया था, दोस्तों ने पूछा था किस तरह बनाया था, इसके सारे डिटेल्स वगैरह भेजें, तो मैंने सोचा कि चलो एक छोटी सी वीडियो बना लेते हैं। इसमें मैं कुछ पार्ट्स की क्लोज़अप भी लूँगा, देखते हैं इसमें क्या होता है। तो ये जो चीज़ है ना, असल में जेनोवा का इंजन लगा हुआ है इसमें। मैंने ख़रीदा था 230 आर्ट्स 23 सीसी जो होता है ना। बाकी सारा स्टॉक चीज़ें हैं सारी इसमें। ये जो है ना, इसका क्लच फ्लाई बार जो है ना, फ्लाई वेट वाला जो कह रहे हैं, सेंट्रीफ्यूज वाला कह रहे हैं क्लच, ये मैंने खुद बनाया था अपना ख़राब मशीन पे ना। इसके अंदर दरअसल वो जिस तरह आम नॉर्मल क्लच होता है, वो जो हाई स्पीड से जो चलता है, तो वो फिर उसके साथ एंगेज हो जाता है इधर से। ये गरारी घर में 24 दानों वाली। अभी ये इसकी डिटेल मैं फिर किसी दिन बनाऊँगा और ज़्यादा। यहाँ पे जो मेन गेयर आता है, मेन गरारी जो उसकी होती है हेलीकॉप्टर की, वो भी मैंने निकाल के इधर रखी हुई है। ये ऊपर लग जाएगा ना इसका। इसकी जो पिच वाली साइक्लिक सर्वर्स हैं सारी मैंने भी उतारी हुई हैं यहाँ से। ये सारा कुछ उतारा हुआ मैंने, ताकि इसको मैं ओवरऑल के लिए रखा हुआ था। तो गर्मियों की छुट्टियों में इसे सही करूँगा दोबारा। 7 की सर्वर्स है, 1257। ये भी वही है। टेल भी मेरे ख्याल 1290 है टेल इसकी जो है ना। बाकी ये कस्टम मेड है सारी चीज़ें, ये सारी मतलब जो लिंकेज है ना, सारे कस्टम मेड है। पेप्सी की बोतल से जनाब साहब उसका टैंक बना लें, टैंक फ्यूल टैंक। और जो गायरो मैंने वो बड़ी पुराना ओल्ड मॉडल वाली गायरो है जनाब साहब, अपना GY 401। ये इसकी रिसीवर की पावर सप्लाई है। सलेंसर असल में थोड़ा सा ये जो प्रिलिमिनरी मॉडल था टेस्ट प्रोटोटाइप के लिए, बीच में मैंने टेफलॉन काट के इसका सलेंसर और इसका गैप बनाया हुआ है। बहरहाल फ्लाइट करैक्टरिस्टिक ज़बरदस्त थी इसकी। ये लकड़ी है खाली 3 मिलीमीटर की प्लाईवुड, तो उसको मैंने खुद ही CNC पे उसको मिल किया था। थोड़ी प्रोसीजर में थोड़ी सी फ़र्क आ रहा है, लेकिन नेक्स्ट जो होगा वो भी मैं एलुमिनियम पे या फिर कार्बन फाइबर पे बनाऊंगा। ये भी होममेड है सारा कुछ। ये सारा होममेड है, सारा CNC पे मैंने खुद डिज़ाइन करके बनाया हुआ था। तो बस जब टाइम मिलता है मैं जैसे बना लेते हैं। ये बेस प्लेट भी खुद ही सारी डिज़ाइन की है, नेक प्लेट भी, और ये साइड फ्रेम सारे खुद ही डिज़ाइन किए हुए हैं सारा। स्टेबिलिटी के लिए मैंने ये साथ लगाया हुआ ताकि वाइब्रेशन कम हो। और ये जो है ना केबल बाइंडर, इसको ज़्यादा टाइट नहीं करना ताकि वो जो वाइब्रेशन वगैरह होती हैं वो थोड़ी सी डैम्प हो जाए।
असम्बली है। असल में ये पूरा 600 वाला है जो वर्जन है ना इसका। अलाइन या हॉबी किंग 600 का सारा ही सेटअप है। ये वाला जो टेल वाला ना बेल्ट वाला मॉडल। बाकी ये भी स्टॉक रूटर है, इसका स्टॉक ही है। इसमें मैंने कोई चेंजेस वगैरह नहीं की क्योंकि ये जो मॉडल है 3D मॉडल है और मेरी जो भी परफॉर्मेंस लेवल है वो तो सादा मतलब कि नॉर्मल जनरल सी ट्रेनिंग पीरियड है। तो इसमें जो है ना कैरेक्टरिस्टिक वो ये बर्दाश्त कर लेगा, इसके सारा फोर्स वगैरह सारी। साफ़ करने वाला हुआ है अभी। ओवर करने वाली हुई तो अभी इंशाल्लाह जब टाइम मिलेगा इसका मैं सारा साफ करूँगा दोबारा। ये लाजमी आप जब भी कोई हेलीकॉप्टर वगैरह कोई आरसी मॉडल वाली इसमें इंजन लगा है बनाएं तो जो नट बोल्ट होते हैं, पेज होते हैं, उसको मार्क कर लिया करें लाजमी। क्योंकि वाइब्रेशन से थोड़े से या लॉक टाइट लगाने के बाद भी कुछ होती है ना वाइब्रेशन से ये लूज़ होने का डर होता है, ख़तरा होता है। असल में मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं अभी छुट्टियों पे हूँ तो कफ़िंग और सारे इस वजह से थोड़ी सी आवाज़ में भी डिफ़िकल्टी है। मैं कहा चलें थोड़ा सा टाइम था ज़रा दोस्तों के लिए अपनी एक इंफॉर्मेटिव वीडियो बना ली जाए। अब आते हैं जी हेड असेंबली की तरफ। इसकी स्वाश प्लेट है बिल्कुल वही है स्टॉक वाली, जो हॉबी किंग वाले होते हैं वो लगाई हुई है, लेकिन मैंने इसको डबल सिक्योर किया हुआ है यहाँ पे इसकी मेन रॉड के साथ में। ये फ्लाई बार वाला वर्जन है, इसमें अलाइन का रूटर लगा हुआ है। ये भी सारे अलाइन के पार्ट्स हैं सारे 600 मॉडल के। CF मॉडल जो पुराना था ना, आपको मेरे ख्याल में डिसकंटिन्यू हो गया, अभी किंग ने तो नहीं बनाना शुरू किया, ख़त्म कर दिया बना के। तो मेरे ख्याल में ये नहीं मिलते पार्ट्स इसके, लेकिन eBay पे या कोई पुरानी वेबसाइट पे जो इनके पार्ट्स हैं वो अवेलेबल हैं। तो ये असल में मैंने डिसअसेंबल किया हुआ ताकि इसको मैं सारा पूरी असम्बली की ओवरऑलिंग करूँ। मेन गेयर भी मैंने निकाला हुआ है। जो इसकी कैनोपी है वो T-Rex 600 नाइट्रो की है, लेकिन उसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया हुआ है। उसको मैंने यहाँ पे फ्यूल लाइन बनाए हुए हैं फ्यूल लाइन के लिए। ये फ्यूल लाइन का
एक कनेक्शन दिया हुआ है यहाँ से। ये जो पाइप है ये साथ इसके लग चुकी फ्यूल लाइन की। इसको रिफ़िल करने के लिए, टैंक रिफ़िल करने के लिए। ये मैंने एक सर्वो के साथ एक किल स्विच बनाया हुआ खुद ही, ताकि ज़रूरत के वक्त अगर एमरजेंसी में इसको मोटर को ऑफ़ करना हो या इंजन को ऑफ़ करना हो, ये इसको ऐसे करके ऑफ़ कर देगा। इसका पुल स्टार्टर इंजन है, पुल से रोप पुल होता है इसको स्टार्ट करने के लिए इंजन को। बस इसी तरह ये था एक स्मॉल सा छोटा सा ओवरव्यू। तो इंशाल्लाह ओवर आने के बाद इसको दोबारा हवा में लेके जाएंगे। ओके जी, कोई सवाल हो तो बताइएगा। अल्लाह हाफिज़।